पुलिस रो काम करिबो इग्निशन सिस्टम। मद्यप को गाड़ी चलाइबा को बारण करिबो एडवांस टेक्नोलॉजी। ड्रिंक एंड ड्राइव दुर्घटना को एड़ाइबा पई उत्तम ज्ञान कौशल प्रयोग। मद्यपान करी गाड़ी चलाइबा आईन विरुद्ध। मद्यपान करी गाड़ी चलाइबा द्वारा दुर्घटनार शिकार होइथांती चालक। ड्रिंक एंड ड्राइव विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण करने सह दोषी को आईन दंड देथांती। देशर सड़क दुर्घटनार मुख्य कारण हेउची मद्यपान करी गाड़ी चलाइबा। प्रायतः लोक माने अनेक समय मद्यपान करती। एपरी करी सेमाने निज जीवन को तथा अन्य लोकंक जीवन को विपद में पकई थांती। किंतु एही समस्यार मुकाबिला पई ऑस्ट्रेलिया जानवाहन एक स्वतंत्र टेक्नोलोजी व्यवहार करिछि, जहाँ पर कौनसी ड्राइव बंद करबा पई पुलिस रो आवश्यक पड़िबो नहीं, बरं गाड़ी निजे एहाकू बंद करिबारे सहायता करे। एहाकू इग्निशन इंटरलॉक सिस्टम कहा जाय। एथिरे जदियो जणे व्यक्ति मद्यपान करिबा परे गाड़ी चलाइबाकू चेष्टा करे, गाड़ी आदौ स्टार्ट हेबो नहीं। ऑस्ट्रेलिया रे व्यवहृत इग्निशन इंटरलॉक सिस्टम नामक एक टेक्नोलोजी ड्राइवर को मद्यपान रे गाड़ी चलाइबाकू बारण करिथाय। जदि ड्राइवर मद्यपान करिथांती तेबे कार स्टार्ट हेबो नहीं। वास्तव रे एई सिस्टम रे गाड़ी आरंभ करिबा पई चालक को निश्वास रे एक सैंपल देबाकू पड़िबो। इंटरलॉक रे एहा सहित एक कैमेरा संलग्न होईची, जहा श्वास नमूना प्रदान करुथबा व्यक्तिक चित्र कैप्चर होइथाय। एहाकू रोकिबा पई सरकार मध्य कड़ा आईन प्रणयन करिसेंती। सरकार 2019 रे मोटरयान अधिनियम रे संशोधन करथिले और मद्यप ड्राइविंग पई जरिमाना को 2000 रु 10,000 टंका को वृद्धि करथिले। जदि केही एपरि करिबा बेले धरा पड़ंती तेबे जरिमाना 15,000 टंका पर्यंत वृद्धि होई पारे और 2 वर्ष पर्यंत जेल दंड मध्य होई पारे। दुनिया रे एही अपराध संबंध रे विभिन्न नियम रहिछि। युक्तराष्ट्र रे एपरि करिबा द्वारा दंड असीमित एही मामला रे सुनानी करुथबा प्रशासन द्वारा निर्णय करा जाय। स्वीडन रे एही अपराध 2 वर्ष पर्यंत जेल दंड और कठोर परिस्थिति रे 2 वर्ष किंबा ताठारु अधिक लाइसेंस निलंबन द्वारा दंडित हेबो। ब्यूरो रिपोर्ट, राइजिंग ओडिशा।